दोस्तों ये बंदा कहीं जा रहा होता है, तभी इसके ऊपर एक लड़की पानी फेंकती है। फिर ये लड़का गुस्सा हो जाता है और उस लड़की के गेट पर जाकर गेट को बजाने लगता है। तब वो लड़की बाहर आती है तो ये लड़का पूछता है मेरे ऊपर तुमने पानी क्यों फेंका। तो वो लड़की बोलती है गलती से हो गया। फिर ये लड़का वहाँ से जाने लगता है। तब इसको याद आया कि वो लड़की इससे मदद मांग रही थी क्योंकि उसका पति उसे हर दम मारता है। दोस्तों क्या ये लड़का उस लड़की को बचा पाएगा? दोस्तों वीडियो आगे देखने से पहले अगर आप भी महाकाल के भक्त हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखो, आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों ये लड़का तो इस लड़की को बचा लेता है।